बोलो श्री प्राणनाथ प्यारी की जय, सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धामी की जय, सुंदर साथी की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में मेरा जी श्री राज श्यामा जी के चरणों में शत शत वंदन। सुंदर साथ जी, आप श्री राज जी श्यामा जी के अपार में है धाम धनी के स्वरूप श्रृंगार को दिल में बसाने का प्रयास कर रही हैं। आज बढ़ते हैं श्री राज जी के नूरमयी हारों की ओर। तो आइए सुंदर साथ जी, अपने आप को एकाग्र करें। और आज शुक्ल पक्ष की पंचम भी है। तो धनी ने दिल में उपजाया कि घृत सागर में आज धनी के उन नूरी हारों को दिल में बसाए। खुद को महसूस करते हैं धनी चरणों में, गुम्मजे में। श्री तारतम का मौन जाप करते हुए अपलक प्रिया के स्वरूप को निहार रहे हैं। धाम धनी की अपार में है, जो खुद को देख रही है हद बेहद के ब्रह्मांड के परे श्री परम धाम कृत सागर में वाइट कोने में स्थित कृत सागर की सुंदर शोभा में। कृत सागर, इश्क का सागर, आसमानी रंग में शोभायमान। जल भी आसमानी आभा लिए उन सागर के विशाल जल में आए। टापू महल भी, महाबुलंद हवेलियां भी और वन भी उन्हीं रंग में शोभायमान होते हैं। पशु पक्षी भी। सागर की विशाल जलराशि, टापू महल
सागर को घेर कलाई सुंदर पाल, महाबुलंद वृक्ष और वृक्षों से आगे महाबुलंद हवेली और चारों कोनों में रेती के मैदान। वो खुद को देख रही है आप पियासी राज श्यामा जी और सखियों के संग सागर के किनारे उन वृक्षों की छांव तले, वृक्षों की छाया जल चबूतरे तक, अति सुंदर फूलों के सिंहासन कुर्सी हासिल, मीठी पुकार पिया से आओ पिया विराजी। अति सुखदाई सिंहासन पर श्री राज श्यामा जी फूलों की अति सुखदाई चौकी पर चरण धर विराजते हैं। श्री राज श्यामा जी कोई सखी सागर की लहरों संग अटखेलियां करती हुई, कोई नौकायान का आनंद ले रही, कोई धनी संग मीठी मीठी बातें कर रही है, तो एक सखी अपलक धनी के स्वरूप को निहार रही है। श्री राज श्यामा जी के नूरी स्वरूप को, युगल पिया की उन सोनी छब को, फिर सागर की उन मनोरम छटा में वादी में रोम रोम में इश्क भराता हुआ और अपलक श्री राज श्यामा जी के स्वरूप को निहारना, उनकी मीठी मुस्कान पे बलिहारी जान, उनके वस्त्र, उनके आभूषण, उनके ही अंग की शोभा, उनके ही हृदय का व्यक्त स्वरूप, शीश कमल पर विराजी पिया जी की पाक दुगदुगी कलंगी। श्री रजी की पाक की लालिमा उन घृत सागर को भी लालिमा में भिगोती हुई, श्री राजी के मस्तक पर तिलक की सोनी शोभा, भौं भ्रकटी पिया जी के नयन, उनपे इश्क के सागर मानो लहरा रहे। नासिका नासिका में आई बेसर, उनके लब, उनके गोरे गोरे गाल और श्रवण अंग में कुंडल, कंधे तक लहराते उनके नूरी केश, उनसे आती सुगंधी, तो अपलक
शिवराज जी की मुखारबिंद को निहार रही है, उनकी मीठी मुस्कान को अपलक निहार रही है। अति सुंदर श्रृंगार पिया जी का। जाको नामी कायम अखंड बका अपार, सोई भूल जानो अपनी शोभा ले आइए माही शुमार। अखंड परम धाम के खावंद, अर्शी अजीम के बादशाह हमारे शिवराज जी, उनकी शोभा को शुमार मिला रहे हैं। तो इससे बड़ी भूल क्या हो सकती है। आप श्री महावती जी कह रहे हैं, ये वर्णन में रूहों के वास्ते कर रहे हैं। नहीं तो जाको नामी कायम अखंड बका अपार, सोई भूल जानो अपनी शोभा ले आइए माई शुमार। मुखन शब्दातीत की क्यों इत वर्णन होई, शोभा अर्श स्वरूप की इत कबू न बोलिया कोई। शिवराज जी की शोभा शब्दातीत, उनके आभूषण भी उनके ही अंग, उनकी शोभा भी शब्दों से परे है। उनके ही अंग स्वरूप उनके आभूषण। श्री रज्जी महाराज के उज्जवल श्वेत जामे पर, उनके हेड़े पर, उनके उर पर लटकते उनके हार, उन हारों की सुंदर छटा, सुंदर छप। एक देखिया हार हिरन का, कई कोट सूरज उजास, इन उजास तेज बड़ा फर्क, इस सुख शीतल ज्योत मिठास। एक देखिया हार हिरन का। शिवराज जी की मुखारबिंद की अलौकिक शोभा को निरख उनके कंठ की ओर नजर जाती है। उनके हेड़े पर वो हीरे का अति सुंदर हार। उपमा मिला के बताया जा रहा है, नहीं तो उनके ही अंग की शोभा। हीरे का अति सुंदर हार, मानो कई करोड़ सूर्यों की उजास उसके अंदर हो। इतना तेज है कि उसके आगे करोड़ों सूरज भी फीके पड़ जाए। पर इन उजास तेज बड़ा फर्क, इस सुख शीतल ज्योत में ढाल। लेकिन इस तेज में और सूरज के तेज में बहुत बड़ा फर्क है। इन तेज में धाम के अखंड सुख है, शीतलता है, मिठास है। धनी के इन हीरे के हार की, उनके इन हीरे के हार का जो अंग है, उसका जो तेज है, जो उजास है, करोड़ों सूर्यों से भी उज्जवल, लेकिन उसमें शीतलता है। रूह के नैनों को शीतलता प्रदान कर रहा है, ठंडक, अखंड सुख। हीरे का अति सोना हार, हीरे की एक एक कटाव से उठती वो किरणें, वो तरंगे, और उनमें आई टुकटुकी।
एक देखिया हार हिरन का, कई कोट सूरज उजास। इन उजास तेज बड़ा फर्क, इस सुख शीतल ज्योत मिठास। हीरे के हार की उज्जवलता में धाम की सुख है, शीतलता है और पिया की मिठास है। दूजा हार मानिक का, जानो उनथे अति शोभाए। जब लालक इनकी देखी, जानो और सबे ठपाए। हीरे का ती सोना हार और आगे माणिक का हार। हार दूजा माणिक का, माणिक नग में लालिमा से खिलता हार। ऐसा प्रतीत होता है कि यह तो हीरे से भी अति सुंदर है और इनकी लालिमा में सब ढप रहा है। चहु और इन माणिक के हार की लालिमा दिखाई देती है। नजरों में माणिक हार समाता हुआ। माणिक नग से अति सुंदर सलूकी से खड़ा पिया जी के कंठ में विराजा है, उनके उर पर लटक रहा है। श्वेत उज्जवल जामे पर माणिक की इन हार की मीठी ज्योत, हीरा की ज्योत और माणिक की ज्योत आपस में जब मिल रही है, माणिक नग अर्श क्या लालिमा लिए रंग, धनी का ही अंग कितनी सलूकी सी नाजुकी सी, उनका ही नूर का स्वरूप। उनसे उठती माणिक ज्योत, हीरा से उठती सुकेत ज्योत आपस में हिलती मिलती कैसे अच्छी लग रही है। हीरे के हार से उड़ती उज्जवल श्वेत ज्योति, माणिक के हार से उड़ती लालिमा लिए ज्योति, नूर सागर नीर सागर की याद दिलाती। नूर सागर शिराजी की शोभा का सागर, नीर सागर रूपों की शोभा का सागर। तीसरा हार अंग देखिया, अति उज्जवल ज्योत मोते। जानो सबसे ऊपर यही है रोशन। हीरे का अति सुंदर हार, अति सुंदर। फिर माणिक नग में झिलमिलाता हार। एक एक हार की सुंदर बादशाही, अति सुंदर हार। उनमें आई टुकटुकी और तीसरा हार मोती का, अति उज्जवल ज्योत मोती, मोतियों की अति उज्जवल ज्योत। जानो सबके ऊपर यही है रोशन। ऐसे प्रतीत हो रहा है कि सब हारों से सुंदर मोती का हार, उन मोती की हार की उज्जवलता, कोमलता, नरमाई, सुगंधि। तीसरा हार अंग देखिया, अति उज्जवल ज्योत मोते।
जानो सबसे ऊपर यही है रोशन। जब हाथ चौथा देखी, जानो नीलक अति उजास। जानो की सरस सबन थे, ये देत खुशहाली खास। और अब चौथा हाथ नीलवी का अति उजास है इसमें भी। और नीलवी आभा में भी उजास, हीरे की उजास, फिर मानिक नग में, फिर मोती और नीलवी। जानो की सरस सबन थे, ये देत खुशहाली खास। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये सबसे सरस है, सबसे सुंदर है और बहुत खुशहाली रूह को देता हुआ। जब हाथ चौथा देखे, जानो नीलक अति उजास। जानो के सरन जानो के सरस सबन थे, ये देत खुशहाली खास। हार लसनिया पांचवा, कछु ए सुख शोभा और। जानो जोत जिमी आकाश में, भराए रही सब ठोर। और पिया जी का पांचवा हार लसनिया, कुछ और ही प्यारी शोभा। आसमान झिली में इनकी जोत भराती हुई। पिया जी के हेड़े अंक पर विराजे पांच हार। हीरा, मानिक, मोती, नीलवी, लसनिया, एक से बढ़कर एक इन हारों की अलौकिक छवि उन घृत सागर के तट पर पिया विराजे हैं। चहु और घृत सागर की वो सुंदर छटा और पिया जी के उज्जवल श्वेत जामे पर इन एक एक हार की सुंदर शोभा। हीरा, माणिक, मोती, नीलवी, लसनिया, पांच शक्तियों के प्रतीक ये पांचों हार आपस में कैसे एक रूप हो रही है इनकी जोत, जोत से जोत मिलती हुई। और ऊपर जब उनकी महीन पिछोड़ी का दामन आ जाए, उनमें से हारों का दीदार, उन हार के एक एक मोती, एक एक नग में वो सुंदर नकाशी, बेल बूटियां, कांगरी की सोनी शोभा। जब नग देखो नीलवी, जानो यही सुख सागर। ज्योत मीठी रंग सुंदर, जानो के सब ऊपर। जब नग देखो नीलवी, श्री महामती जी, कि जब नग देखो नीलवी, वो नीले का अति उजास लिए नग को देखती हूँ। एक एक नग चेतन, मुस्काता, उनसे उठती जोत सुगंधी, ऐसा लगता है कि यही सुख सागर है। बहुत मीठा रंग है, सुंदरता है। सबसे ऊपर नीलवी के इन हार की शोभा प्रतीत हो रही है।
हारो बीच जो दुग दुगी माहे नव रतन, नव जोत नव रंग की, जानो सब ऊपर एक मुखन। इन हारों में दुगदुगी लॉकेट की शोभा और एक एक दुगदुगी की प्यारी शोभा। नव रंग के रत्नों से जड़ित ये लॉकेट, ये दुगदुगी और सभी आभूषणों से ऊपर अति सुंदर लगती एक एक दुगदुगी। हीरा के हार में दुगदुगी, माणिक में दुगदुगी, मोती में, नीलवी में, लसनिया में, नव रंगों में सुशोभित। हीरा के हार में हीरा रंग खिलता हुआ, माणिक में माणिक नग की प्रधानता, अति सुंदर जुक्ति से एक एक दुगदुगी। पांचों दुगदुगी अति सुंदर। हारो बीच जो दुगदुगी माहे नव रतन, नव जोत नव रंग की, जानो सब ऊपर एक ओखन। नव रंग के रत्नों से जड़ी और उनसे उड़ती नौ नौ रंगों की ज्योति और 10वां रंग उन हार का भी शामिल होता हुआ। वो कैसे सुंदर शोभा। हारो बीच जो दुगदुगी माहे नव रतन, नव जोत नव रंग की, जानो सब ऊपर ई बोखन। ए जोत सब जुदी जुदी, देखिए माहे आसमान। सब जोत जोत सो लड़त है, कोई सके न काहू भान। महामती जी एक प्यारी सी लीला की और संगीत करते हुए इन हारों की, इन दुगदुगी की शोभा, उनकी जोत देखना चाहते हैं तो पहले आसमान की ओर देखिए। एक एक हार की जोत, एक एक दुगदुगी की जोत, उनसे उठती तरंगे, उनकी आपस की जंग, सब आसमान में झिलमिलाती हुई। ये जोत सब जुदी जुदी, देखिए माहे आसमान। सब जोत जोत से लड़त है, कोई सखी न पाऊं हम। हीरा की जोत, माणिक की जोत, मोती की जोत, नीलवी की, लसनिया की, फिर एक एक दुगदुगी में आए उन नव रंगों की जोत, आपस में टकराती किरणें, लेकिन सब अपना अस्तित्व बरकरार रखते हुए। वाणी की वो जोत किसी से हार नहीं मानती। कैसे? आपस में जंग होके एक रूप होती हुई अनंता अनंत रंग, हारों की अनुपम छवि आसमान में झिलमिलाती हुई। मुखर स्वामी ना देखिए, जो देखिया चाहे जंग। पहले देखिए आकाश को, तो युद्ध करे नग सो नग। हार हो, उनकी अंगूठियां हो, चरणों के आभूषण हो, अगर उन आभूषणों की उन सुंदरता को अच्छे से निरखना चाहते हो, आप श्री महावती जी कह रहे हैं कि पहले आकाश में देखिए। उन एक एक हार की छवि को दिल में बसाना है तो पहले उनकी जोत को आसमान में देखिए। नख से नख कैसे आपस में जोत कर रहा है। अगर आपने पहले हारों की ओर देख लिया
तो कभी माणिक तो कभी नीलवी आंखों में ऐसा समा जाएगा कि सब और बस वही शोभा। मानिक समाया है तो सब शोभा मानिक नग में झिलमिलाती नजर आएगी। अगर एक एक हार की सिफत को देखना है, एक एक शोभा को देखना है, तो पहले आसमान की ओर देखो। होकर सामी न देखिए जो देखिया चाहे जंग, पहले देखिए आकाश को तो युद्ध करे नभ सो नभ। उन प्यारी सी छवि को, हीरे की जोत मानिक से टकराती हुई, कभी नीलवी से कभी लसनिया से, दोनों रंगों का प्रकाश उन अनंत झिलमिलाट में भी कितना सुख है। एक एक हार जैसा रूह चाहती उन छवि से प्रस्तुत होता हुआ, पिया का स्वरूप प्रतिबिंबित होता हुआ, और उनके हेड़े स्थल पर विराजे वो हार, वो दुगदुगी। जो कदी पहले हार देखिए तो वाहे नजर भरे चोर, या बिन कछु न देखिए सब में यही उद्योग। यदि कभी पहले हार देख लिया, मानिक का हार पहले देख लिया, तो वो ही नजरों में समा जाएगा, और फिर अब मानिक के उन हार के अतिरिक्त कुछ नजर नहीं आएगा। हर शोभा में वही मानिक नभ झिलमिलाता हुआ, नजरों में मानिक समा चुका है तो वो ही नजर आएगा। तभी पहले कहा कि अगर आप उन शोभा को देखना चाहते हैं, एक एक हार को निहारना चाहते हैं, पिया जी का एक एक हार, उनका एक एक अंग, उन हीरा अंग को, उन हार को निहारना चाहते हैं, माणिक के हार को निहारना चाहते हैं, तो पहले आसमान में देखिए। और ये हार भी चेतन, जब पिया के अंग स्वरूप है तो इनमें भी चेतनता, एक एक नग, एक एक फूल, वो हेम, उपमा लाई गई यहाँ की, लेकिन एक एक शहर चेतनता लिए, रूह से बात करती हुई, रूह को देख के प्रसन्न होती हुई, और अभिमान से कि मैं पिया अंग से विराजा हूं, कैसे इठला रहा है एक एक हार, एक एक मोती, उसका एक एक नग। कहे हार हम हेड़े पर, अति विराजे अंग लाभ, सुख देत हक सूरत को, एक कौन हमारो भाग। कहे हार हम हेड़े पर, अति विराजे अंग लाभ, एक एक हार कहता है कि मेरा कौन सा भाग, कि मैं भाग्यशाली कि पिया जी के हेड़े पर विराजा हूं। पल पल उनका वो मीठा मीठा स्पर्श, पिया के अंग संग हो, सुख देत हक सूरत को, हक की सूरत श्री राज श्यामा जी की उन सोनी स्वरूप को, एक एक हार बात कर रहा है कि मैं सुख देता हूं, कि एक कौन हमारो भाग। शिवा जी के हेड़े अंग पे एक रूप, एक संग होकर बैठे उन एक एक हार की, उन अभिमान को, उन मान को महसूस करो। किसी एक एक हार मुस्कुरा रहा होगा, प्रसन्न होगा, एक एक नग में उल्लास, अनंत अनंत किरणें, उनका नृत्य,
कंठहार नभ सब चेतन, देख शोभा सब चढ़ती देर। ए सुख रूह सो जाने, जो शामी हक इशारत ले। सिराजी का कंठहार, उनमें आया एक एक नग, एक एक फूल, एक एक पत्ती, उन हारों के कुंदन सब चेतन और सब बढ़ती शोभा। जिस भी अंग पे नजर जाए वो पहले से अधिक सरस। ए सुख रूह सो जाने, जो सामी हक इशारत ले। ए सुख वही रूह जानेगी, जो धनी के चरणों तले बैठकर उनको अपनी आत्मिक दृष्टि से पल पल निहारेगी और धनी जिसे ये जोश ये नियामत बख्शेंगे। धनी की जो इशारतें को उनके दिल के राज को जरूर अपने अंदर लेगी। कंठहार सब चेतन, देख शोभा सब चढ़ती देर। इस सुख रूह सो जाने, जो सामी हक इशारत ले। प्रणाम जी सुंदर सर जी।